कह रहे हैं अल्पसंख्यक समाज इतना नाराज हो चुका है कि जमानतें जब्त होने वाली है। वो इसलिए कह रहे भाई जो चीज उनके पास थी तुम्हारी जेब में अगर 10 रुपए वो निकाल ले जाए तो तुम क्या कहोगे कि मेरे चोरी हो गए? यही तो कहो। क्या चीज थी उनके पास? है जी, क्या चीज? वो मुसलमानों को अपना वो मानते थे कि भाई उधर वोट बैंक, और वो वोट बैंक उनका खिसक गया है तो क्या कहेंगे वो? अल्पसंख्यक का अगर सम्मान करा है तो भारतीय जनता पार्टी ने क्या किया है? वो नरेंद्र मोदी जी लाल किले प्राचीन जैसी मंदिर से खड़े होकर के 140 करोड़ भारतवासियों के लिए, उसमें कोई हिंदू या मुस्लिम कोई जाति बिरादरी का ना, वो कहते कि 140 करोड़ अब मेरे अपने परिवार, मेरे निजी अपने परिवार, उसमें हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई कोई नहीं आता, उसमें सारे अपने परिवार।